एक गांव में रफीक नाम का लड़का रहता था। वो रोज देरी से उठता था, इसलिए उसने एक नया अलार्म खरीदा। अगली सुबह अलार्म बजा, ट्रिंग ट्रिंग। रफीक उठा ही नहीं। अलार्म इतना तेज था कि पास वाले मुर्गे ने समझा कि कोई उससे तेज बांग दे रहा है। मुर्गा गुस्से में चिल्लाया, कौन है भाई मेरा काम छीनने वाला हो? रफीक नींद में ही बोला, भाई नौकरी नहीं चाहिए, बस मुझे उठाया कर। उस दिन के बाद से मुर्गा रोज अलार्म बजने से पहले रफीक की खिड़की पर आकर इतनी जोर से बांग देता कि पूरा मोहल्ला जाग जाता, सिवाय रफीक के।